Hello viewers, I am Tonmoy Boromi and ourselves Mitrok. So welcome back to our another vlog. যে ভিডিওটা করতে যাচ্ছি আসলে সেটা আমাদের মধ্যমাতাশা সার্বজনীন শান্তিনিকেতন বৌদ্ধবিহারে এই ইন্ডিয়ান সুপারস্টার গগন মল্লিক ও আসছে। So guys, today we are very exciting because আজকে যে ওই গগন মল্লিক আসতেছে আর কি গগন মল্লিক আসতেছে যার কারণে আমরা সবাই এক্সাইটিং এবং পুরো গ্রামবাসী এক্সাইটিং। সো গাইস, আর দেরি করে কি লাভ, চলো লেটস গো। আজকের এই অনুষ্ঠানের মধ্যে যে আসলে প্রধান অতিথি চিফ গেস্ট, তো আমাদের যাকে এতক্ষণ ধরে আপনারা দেখার জন্য সাক্ষাৎ করার জন্য অপেক্ষা করছেন, আমাদের যে ভারতের প্রখ্যাত অভিনেতা যিনি সিদ্ধার্থের অভিনয়ের মধ্যে অভিনয় করেছেন, বিভিন্ন শুধু বুদ্ধের সিদ্ধার্থের অভিনয় করেছে তা নয়, রামের অভিনয় পর্যন্ত করেছেন, বিভিন্ন এখানে নয় শ্রীলঙ্কা পর্যন্ত ওনার অভিনয় যে ক্যাপ্টার রয়েছে, তো উনি যে সেলিব্রিটি বলতে ওয়ার্ল্ডের মধ্যে দিতে দিতে তুলে অহিংসা কর মনি তোমরা সবাই জয় ধ্বনি করো জাগরে মানব জাতি দিকে দিকে তুলে আনো তাহলে
বুদ্ধ সম্মান আপনি পাবেন ইট ইজ অলওয়েজ সেড দ্যাট ইন 3000 ইয়ার্স অ্যাগো লার্ন্ড অফ বুদ্ধ অ্যাজ ইউ সো সো ইউ ডিড 3000 বছর আগে তথাগত সম্মুখ সম্বন্ধে এই কথাটি বলেছেন বলেছেন যেমন কর্ম তেমন ফল টিট ফর টেট ইটি মানলে পাখি খেতে হবে সো অলওয়েজ থিঙ্কিং ইন ইউর কর্ম সবসময় আপনার কর্মকে চিন্তা করুন তো গ্রেট অ্যাক্টর যিনি ভারত থেকে এসেছেন একটি যিনি হচ্ছেন সর্বশ্রেষ্ঠ একজন আমাদের বৌদ্ধ ধর্ম অবলম্বিতের জন্য সর্বশ্রেষ্ঠ একজন অভিনেতা তো উনি এখন আপনাদের বিহারের বিহারাধ্যক্ষ পরম পূজনীয় সুমনা পাল তেরো মহোদয়কে একটি অ্যানকার্ড বাবা সাহেবের ছবি যুক্ত একটি অ্যানকার্ড দিয়ে শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করছেন আপনারা ওনার এই শ্রদ্ধাকে শ্রদ্ধায় শ্রদ্ধান্বিত হয়ে শ্রদ্ধার চিত্তে আপনারা তিনবার স্বাগত প্রদান করুন প্লিজ সাধু সাধু এখন আপনাদের বিহারের বিহারাধ্যক্ষ পরম পূজনীয় সুপল বংশ তেরো মহোদয়কে উত্তর দিয়ে শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করছেন ডক্টর গগন মালিক সাধু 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 বড় করে সাধু তো একদম We are very, very happy and grateful who is come from in Madrasa, Dr. Gagan Malik. এই গগন মালিক যে এখানে এসেছেন সেজন্য আমরা মাদ্রাসা গাপন করার জন্য এবং কৃতজ্ঞতা জানার জন্য আমি আহ্বান করি আকাশে আকাশে ওড়ে কত রঙের ভানুষ মধ্যকে পূজা করেছে দেব ব্রহ্মা মানুষ কত কিছু হয়েছিল জানিতে চাইলে শেষ করিবে আজ বলো অনুশীলন করিবে আজ বুদ্ধি করোনা ভগবান
मैं भी पूछ रहा था कि बंगाली में कैसे बोलते हैं, कि मुझे बंगाल बांग्लादेश से बहुत प्यार है, तो बंते ने मुझे सिखाया हमी बांग्लादेश की बालोभाषी। आज सबसे पहले मैं अपनी रिस्पेक्ट देता हूँ वेनरेबल महासंघ को, भांते और हमारे दूसरे भांते जी को, अनुत्तर दादा, सबुज वर्मा जी और ऑल रिस्पेक्टेड जो मेरे मित्र यहाँ पर हैं, और आप सब भी। आज मैं आज सभी के बीच में हूँ, इस बात ये देखकर मेरा दिल इतना खुश हुआ है कि जिसे मैं शब्दों में बयान करना मेरे लिए बहुत मुश्किल है। सबसे पहले आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे यहाँ पर बुलाया। जो बच्चों ने यहाँ पर परफॉर्म किया, अभी गाना गाया, डांस किया, मुझे बहुत अच्छा लगा, और कोशिश करेंगे, जिसके लिए मैं आया भी हूँ, कि जो बच्चे यहाँ पर टैलेंटेड हैं, जो अच्छा डांस कर सकते हैं, गाना गा सकते हैं, किसी तरह उन्हें इंडिया बुलाया जाए ताकि वो इंडिया में आकर परफॉर्म करें, वो हम कोशिश करें। अभी दादा ने कई क्वेश्चन मुझसे पूछे, मैं हिंदू परिवार में पला बड़ा, पैदा वहीं हुआ। अब श्रीलंका में एक फिल्म बनाई जा रही थी, श्री सिद्धार्थ गौतम। अब मैं तो एक एक्टर था, तो मुझे ऑडिशन के लिए बुलाया गया, स्क्रीन टेस्ट होता है, काफ़ी टेस्ट से गुजरना पड़ता है अगर कोई अच्छा बड़ा रोल चाहिए थे। तो करीबन 300 लड़कों का उन्होंने ऑडिशन लिया पूरे वर्ल्ड से, कि वो फिल्म में भगवान बुद्ध का, सिद्धार्थ का किरदार कौन करेगा। अब वो 300 लड़कों का ऑडिशन लेने के बाद उन्होंने मेरा चयन किया। मैं अपने आप को बहुत ब्लेस्ड मानता हूँ कि मैं बहुत खुश हूँ कि मुझे उस रोल के लिए चुना गया। उसके बाद जब मैं चुन लिया गया तो मेरे दिमाग में ये था कि जब मैं इतना बड़ा किरदार निभा रहा हूँ तो मुझे भगवान बुद्ध के बारे में जानना है। बिना जाने उनके जीवन के बारे में जाने, उनके धम्म के बारे में जाने, मैं ये किरदार कैसे निभाऊंगा। अभी कोई वहां पर एक टीचर थे, वो मुझे बोले कि आप चल रहे हैं, मुझे लगता है कि सिद्धार्थ ऐसे नहीं चलेंगे, ऐसे चलेंगे, सिद्धार्थ ऐसे बात नहीं करेंगे, ऐसे करेंगे। तो मैंने उनसे पूछा कि आप 2600 साल पहले आप थे वहां उन्हें देखने के लिए, जो आप मुझे बता रहे हैं कि वो ऐसे चलेंगे, वो नहीं थे। तो ये हमारी कल्पना है, हमारी सोच है कि बुद्ध ऐसे होंगे, बुद्ध ऐसे चलते होंगे। तो मैंने उनके बारे में सब पढ़ा, उनके धम्म के बारे में भी पढ़ा, उनके पूरे जीवन के बारे में पढ़ा। तो जब मैंने उनके जीवन के बारे में पढ़ा तो मुझे लगा कि इतना धम्म का जो खजाना है, भारत में बुद्ध पैदा हुए और वो खजाना अभी तक लोगों तक पहुंचा ही नहीं। हम जब धम्म की बात करते हैं तो धम्म हमें क्या सिखाता है? हमें धम्म धर्म परिवर्तन नहीं सिखाता। हमें धम्म ये नहीं कहता कि आप बुद्धिस्ट बन जाओ, किसी दूसरे धर्म को बोलो कि वो बुद्धिस्ट बने या ऐसा करें। धम्म बुद्ध का एक ही बात सिखाता है और वो है मानवता। आप संसार के लिए क्या कर रहे हैं वो सिखाता है। आप एक अच्छे इंसान कैसे बने वो आपको सिखाता है। आप लोगों की सेवा करें, अच्छे से करें, दिलो जान से करें, धम्म बुद्ध का वो सिखाता है। और ये एक ऐसा धम्म जीने का तरीका है, ये धर्म नहीं है, धम्म है। धम्म की बात करेंगे तो ऐसा धम्म है, आप किसी भी धर्म से हैं आपको वो एक अच्छा इंसान बना देगा अगर आप बुद्ध की टीचिंग्स को फॉलो करेंगे। तो जब मैंने वो सब पढ़ा तो मैं बहुत खुश हुआ, और मुझे लगता है कि वो टीचिंग्स को पढ़ा, मैंने 4 नोबल ट्रूथ को पढ़ा। सबसे पहले तो मैंने कहा कि अच्छा, ये 4 जो सत्य हैं कि दुख है ये तो पक्का है, दुख का कारण है ये भी पक्का है, दुख का निवारण है ये भी पक्का है, और दुख का निवारण चौथा सत्य क्या है, अष्टांग मार्ग। ये पढ़ा, फिर अष्टांग मार्ग को भी पढ़ा, फिर 5 पंचशील मार्ग को भी पढ़ा, बुद्ध का बलिदान भी पढ़ा सिद्धार्थ के माध्यम से।
लोगों का कहना है कि अरे उनको आप भगवान का ऐशो आराम से उनका बीत रहा था, उनको जाना था कि हमारे दुख खत्म हो सके, जिसके लिए उन्होंने अपना सब कुछ छोड़ दिया, बच्चे को भी छोड़ दिया। कहना तो बहुत आसान है कि बीवी को छोड़ दिया, बच्चे को छोड़ दिया, लेकिन आपके बच्चे को अगर एक छोटी सी छींक आती है तो आप सारे डॉक्टर की तरफ भागते हो। तो क्या आप सोच सकते हो जिस पत्नी को उन्होंने इतना प्यार किया, जो बच्चा उनका नया जन्मा शिशु, उसको छोड़कर एक पिता कैसे जा सकता है? कितना बड़ा बलिदान उन्होंने दिया ताकि वो पाथ हमारे लिए ढूंढ सके जिस पर चलकर हम अपने दुखों को खत्म कर सके, और उन्होंने वो धम्म हमें ढूंढकर दे भी दिया। मैंने जब ये पढ़ा ही नहीं, मैंने वो फिल्म की, मैंने वो किरदार निभाया, तो मेरा हृदय, मेरा दिमाग, मेरा दिल, सब कुछ बदल गया। अब मुझे लगा कि ये बुद्ध का जो धम्म है वो इतना प्रैक्टिकल है, इतना क्लियर है, जिसमें कोई सुपरस्टिशन की कोई जगह नहीं है। जो कानों से सुनोगे, जो आंखों से देखोगे, जो कर्म करोगे, बस वही सत्य है, जो प्रेजेंट में है वही सत्य है। जब मैंने सीखा तो मुझे लगा कि मुझे सब जगह ये इस बात हम आएंगे तो कोशिश करेंगे कि फिल्म की एक स्क्रीनिंग भी रखें, 2 घंटे की एक फिल्म भी आप लोग देखिए, ताकि सिद्धार्थ के बारे में जो छोटे बच्चे हैं उन्हें इस बारे में पता चल जाए। एक बात याद रखिएगा, एक फाइनल बात मैं करता हूं जो बहुत ही जरूरी है, अब याद रखिएगा, हमें एकता बना के बहुत जरूरी रखनी है। कई जगह पे अगर हमारी एकता नहीं होगी, एक दूसरे को सपोर्ट नहीं होगा, तो कभी ऊपर तक हम पहुंच नहीं पाएंगे। अगर हम एकता रखेंगे तो याद रखिए हम सभी तरक्की करेंगे, और मेरा ये वादा है आने वाले, खाली बांग्लादेश के बुद्धिस्ट ही आपके साथ बुद्धिस्ट एक साथ नहीं है, हम भारत के बुद्धिस्ट भी आपके साथ है, और मिलकर धम्म का कार्य करेंगे। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया, नमो बुद्धाय, जय भीम, बहुत बहुत धन्यवाद।
Let's see.